हेलो फ्रेंड्स, आम आज आसी पहुँचीचु राणी डुडुमा वाटरफॉल। आपण मैंने देखिपारे बहुत सुंदर व्यू। आउ थे वेलकम कर एसपी ब्लॉग चैनल को। गुगुन आमर चली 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 जाऊँगी। यहाँ तर प्रथम एंट्री गेट। एठू पाखापाखि 1 किलोमीटर चल चल जीवे। तापर देखिपारे केमिति पानी झरी झरी तले पड़ुछि। झरणार कुळु कुळु नाद आपण शुणी पारे। ये कि फोटो शूट करें बहुत सुंदर आसो। ये जाओ बढ़िया आसो। व्यू मैंने देखिपे बहुत सुंदर व्यू। झरणार कल कल नाद आहरी ऊपर को जावाई पड़ो। राणी डुडुमाटी अवस्थित आमर प्रथम आसवे लमतापुर जदि आसुँच जयपुर जयपुर एपटर आसपारे। कोरापुट शिमिलीगुड़ा शिमिलीगुड़ा आप डायरेक्ट ननपुर आपड़ लेखाई विभिन्न प्रकार सरकार तरफ मैपिंग कर सहित बोर्ड गुड़ाक मराई। ननपुर आपड़ 3-4 किलोमीटर आसला पाइबे जे आमर राणी डुडुमा, जहाँकि सौंदर्यर गंता घर अटे। कल कल कुळु कुळु नादरे बही जाउची झरणा। से झरणार कूले कूले
ଏଠାରେ ଆପଣ ଦେଖିପାରେ ବହୁତ ଉଚ୍ଚରୁ ପାଣି ପଡ଼ୁଛି, ବହୁତ ଉଚ୍ଚରୁ ପାଣି ପଡ଼ୁଛି। ଝରଣା ପାଣି ଗୁଡ଼ିକ ଏଭଳି ଭାବରେ ଛୋଟ ଛୋଟ ନାଳ ଶାଖା ପ୍ରଶାଖା ଦେଇ ତାର ପାଖକୁ ଯାଇକି ଭିଡ଼ିଓ ସୁଟ୍ କରିଥିଲି। हेलो फ्रेंड्स, जय जगन्नाथ। मु एसपी चैनल को आपन को स्वागत करुच्ची। आसतु बुली जावा गोटे नुआ जगह। से जगार ना हूँ रानी डुडुमा। यहाँ कोरापुट रे अच्छी। देखंतु यार सौंदर्य केते भरपूर, बहुत सुंदर है ये जगहटा। बहुत लोग जानी पारनांती यार ये जगह विषय, किंतु ये जगह बहुत सुंदर है। यहाँ ननपुर ठारे ये जगह। आसतु रानी डुडुमाटी अवस्थित आमर प्रथम आसवे लमतापुर जदि आसुँच जयपुर आसुँच जयपुर एपटर आप आसीपारे कोरापुट कोरापुट सिमिलगुड़ा सिमिलगुड़ा आप डायरेक्ट ननपुर ननपुर आपण तो लिखाई विभिन्न प्रकार सरकार तरफ
मैपिंग करा जायछि ता सहित बोर्ड गुड़ाक मरा है ननपुर आपण 3-4 किलोमीटर आसला आपण पाइबे जे आमर रानी डुडुमा जहाँकि सौंदर्यर गंता घर अटे कल कल कुळु कुळु नादरे बही जाउछि झरणा से झरणार कूले कूले आप देखिए बहुत उच्चर पानी पड़ुछि बहुत उच्चर पानी पड़ुछि झरणा पानी गुड़िक कि भाव में आपण मैंने देखिए बहुत बहुत दर्शक मैंने एठाक आसुचंती और जन आमर साधु सन्त एठी बसी तपस्या करुचंती गुड़ा अच्छी गुड़ा ये 9 किलोमीटर हम ये पाखरी कि पाखे केते वर्ष लानी एठी रहउचंती बाहर मास खंडे लानी बापा रहिबाटा कोठी आपण रहउचंती ये पाखर रहउच कुड़िया गोटे अच्छी तार पर छोट कुड़िया अच्छी तार पर जास करूच अर्जुन बाबा नाले पूर्ण बाबा संगाल रहउच एठी अरे खिया पिया केमती कोन करचंती या आनी रोसे खाउची बाबू सब दिन सकाळू आछंती ना कोन सकाळ रो आछी नलटी रहउची नले से मामू करे बटगत जागी रहउची जाउचंती केता बेले फेरुचंती केता बेले 6टा बेले जाउची बाबा 6टा 5टा के 3टा घंटे एंती जाउची ठाकुर नाम दिन मान पूरा जपा चलती जय बाबा अलेख महिमा की जय देखो बंधुगण आम परिशेष आम डुडुमा रानी डुडुमा जलप्रपातटी परिभ्रमण करी बाहरिलु आम समस्त दर्शक बंधु को मानक मोर एतिक अनुरोध करुच्ची आम चैनल टी आम गोटे सपोर्ट करंतु एवं आम चैनल टी सब्सक्राइब करंतु शेयर करंतु एवं लाइक टे करंतु एतिक आपन पाखरे विनम्र प्रार्थना करुच्ची।